Good morning to all of you. So today we are going to learn a new topic, that is fetal circulation. Okay. So before we study congenital heart disease, we should be thorough with fetal circulation so that we can understand why does various congenital heart defects occur. Okay. Congenital heart defect padhna ho to uske pehle aapko fetal circulation padhna bahut zaruri hai. Okay. And before we start fetal circulation, please remember your cardiovascular classes, ki blood kaise deoxygenated plus aayega, kaise jata hai normal atrial circulation se. It is better to revise and then study about this fetal circulation so that you can understand the differences. Okay. Now we'll study these slides. Fetal circulation kya hai? It is the circulatory system of the fetus. Okay. It is the circulatory system of the fetus. Fetus ka apna circulatory system hai, which is very different from the adult circulation. Okay. So this, the term usually encompasses the entire fetoplacental circulation, which includes the umbilical cord and the blood vessels within the placenta that carry the fetal blood. Okay. So when we talk about fetal circulation, we are talking about the entire fetal circulation. Fetal circulation fetus ke andar jo ho raha hai wo akele nahi, but we are talking about placenta, we are talking about the umbilical cord, we are also talking about the blood vessels within the placenta which carry the fetal blood. Okay. So when we talk about fetal circulation, it is not only whatever is occurring inside the fetus, but we are talking about umbilical cord, placenta and the blood vessels in the placenta. Okay. And it is very different from the adult circulation. The placenta plays a key role in the nutrition of the fetus. Kyunki fetus ko kuch bhi milna hai, so the fetus gets only through the placenta. Fetus does not have any other source of oxygen and nutrients except the placenta. Now the fetal or prenatal circulation differs from normal circulation. Why? Because the lungs are not in use. ठीक है, एक चीज यहाँ ध्यान रखना है, lungs are present. ऐसा नहीं है कि lungs नहीं है, lungs develop हुआ है, जैसे heart develop हुआ, liver develop हुआ, lungs have also developed. But lungs are not in use. The reason is, आपको दिमाग में क्या रखना है कि fetus जो है, the fetus is in the bag of amniotic fluid. Okay, the fetus is in bag of amniotic fluid. Fetus कहाँ पर है? Amniotic fluid के bag में है. Amniotic fluid उस bag में क्या है? It is all fluid. So when the baby is inside the fetus, when the baby is inside the amniotic bag, baby के lungs में सारा amniotic fluid ही भरा हुआ है. Baby के lungs में fluid भरा हुआ है. Okay, and because fluid is there, gas exchange cannot take place. That is why it is written the lungs are not in use. Lungs bana hua hai par kaam nahi kar sakta. Reason is baby is in the bag of amniotic fluid and the lungs, the whole of the lungs, alveoli, sab cheez is filled with amniotic fluid. Okay. So gas exchange nahi ho sakta hai lungs mein. So what, so instead the fetus obtains oxygen and nutrients for the mother through the placenta and the umbilical cord. ठीक है, तो fetus देखो, this is the placenta, यहाँ से एक umbilical cord निकला है, इस umbilical cord goes inside the fetus and this is how the baby gets oxygen and nutrients of the mother. So in fetal circulation, we shall be learning how does the baby get all these things. Okay. Now this definition, fetal circulation is the circulation of blood through the cardiovascular system in the human fetus, where the oxygen and nutrients from the mother's blood are transferred across the placenta to the fetus through the umbilical cord, and deoxygenated blood from the fetus returns to the placenta. ठीक है, क्या है fetal circulation? This is circulation of blood through the cardiovascular system in the human fetus. Human fetus का जो cardiovascular system है, उससे जो सर्कुलेशन होता है, दैट इज कॉल्ड एज फीटल सर्कुलेशन, वेयर द ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द मदर्स ब्लड आर ट्रांसफर्ड अक्रॉस द प्लेसेंटा टू द फीटस. ठीक है,
दे बिकॉज सी दिस इज द बॉडी ऑफ द मदर, दिस इज द प्लेसेंटा, ये देखो यहाँ पर ये प्लेसेंटा है, यहाँ से अम्बिलिकल कॉर्ड है एंड दिस इज द फीटस, ओके, और ये पूरा इज द एमनियोटिक फ्लूइड, अभी जो मैं वो बता रही थी, सो दिस इज ऑल एमनियोटिक फ्लूइड एंड दिस इज द बॉडी ऑफ द यूट्रस, ठीक है, दिस इज सर्विक्स वजाइना ऑल दोस थिंग्स, ओके. सो फीटल सर्कुलेशन क्या है, इट इज द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड थ्रू द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इन द ह्यूमन फीटस वेयर द बेबी or not baby, the fetus gets the oxygen and the nutrients from the mother's blood which are transferred across the placenta. Mother ke blood se hi baby ko oxygen nutrients milega. Par kaise milega? Through the placenta. Okay? Placenta kahan par hai? It is attached to the uterine wall. Ye aap dekh rahe? See, ये जो प्लेसेंटा है इट इज़ अटैच टू द, ये यूट्रस का वॉल है, यूट्रस वॉल में ये अटैच्ड है, ओके, सो इट इज़ अटैच टू द यूट्राइन वॉल एंड वी हैव अम्बिलिकल कॉर्ड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस रिटर्न्स टू द प्लेसेंटा, ओके, ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी प्लेसेंटा से बेबी में आएगा और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस विल गो बैक टू द प्लेसेंटा, ठीक है, तो प्लेसेंटा कहाँ पर है, इट इज़ इनसाइड द यूट्रस, वो चिपका हुआ यूट्राइन वॉल से, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी यूट्राइन वॉल से प्लेसेंटा में आएगा, प्लेसेंटा से अम्बिलिकल कॉर्ड के द्वारा बेबी के पास जाएगा, बेबी का फीटस का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वापस प्लेसेंटा में चले जाता है. सो दिस एंटायर थिंग इज कॉल्ड एज फीटल सर्कुलेशन, ओके, इट इज द सर्कुलेशन ब्लड थ्रू द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इन द ह्यूमन फीटस वेयर द ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द मदर्स ब्लड आर ट्रांसफर्ड अक्रॉस द प्लेसेंटा टू द फीटस थ्रू द अम्बिलिकल कॉर्ड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस रिटर्न्स टू द प्लेसेंटा, ओके. नाउ सी दिस इज द अम्बिलिकल कॉर्ड, ये आप देख रहे हैं क्या, कैन यू सी दिस, सो दिस इज, ये देखो वाइट दिख रहा है, ओके, दिस और यहाँ पे कुछ बड़े ब्लड वेसल्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है, सो दिस इज द अम्बिलिकल कॉर्ड, दिस वाइट कलर वॉट यू सी अ थिक जेली लाइक कवरिंग, सो दिस इज कॉल्ड एज वॉर्टन्स जेली, ये वाइट कलर को हम कहते हैं वॉर्टन्स जेली, ओके. वॉट इज अम्बिलिकल कॉर्ड, अम्बिलिकल कॉर्ड इज ऑल्सो कॉल्ड एज नेवल स्ट्रिंग, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज बर्थ कॉर्ड और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज फ्यूनिकुलस अम्बिलिकैलिस, फ्यूनिकुलस अम्बिलिकैलिस, ये सब अलग अलग नाम है अम्बिलिकल कॉर्ड का, ओके, नेवल स्ट्रिंग, बर्थ कॉर्ड और फ्यूनिकुलस अम्बिलिकैलिस. वॉट इट इज़ अ कॉन्डुइट, कॉन्डुइट मतलब एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बिटवीन द डेवलपिंग एम्ब्रियो और फीटस एंड द प्लेसेंटा. तो वॉट इज अम्बिलिकल कॉर्ड, इट इज़ अ कॉन्डुइट और अ ट्यूब विच is between the fetus and the placenta. Placenta और fetus के बीच का जो कड़ी है, it is through this umbilical cord. Okay? इसका दूसरा नाम क्या है? Navel string, birth cord और funiculus umbilicalis. See, this is how it is. देखो ये जो white color जो है, ये है Wharton's jelly. और ये जो मोटा blue color दिख रहा है, this is umbilical vein. कितना vein है? One vein. एंड कैन यू सी दिस रेड कलर, रेड कलर इज अम्बिलिकल आर्टरीज. तो जिस तरीके ये वेन है बीच में मोटा और दो पतले अम्बिलिकल आर्टरीज इस वेन के चारों तरफ कॉइल्ड है, कैन यू सी दिस, देखो यहाँ से कॉइल हुआ, फिर पीछे गया, फिर सामने आया, फिर पीछे गया, फिर सामने आया, इस तरीके से कॉइल हुआ है. सो दिस इज हाउ द अम्बिलिकल आर्टरीज एंड वेन्स, ठीक है, अभी आपको क्लियर हो गया कि पहला अम्बिलिकल वेन है मोटा सा, अम्बिलिकल वेन के ऊपर दो अम्बिलिकल आर्टरीज कॉइल्ड हुआ है और इसके ऊपर, ये पूरे के ऊपर वी हैव दिस वाइटिश कलर विच इज़ कॉल्ड एज वॉर्टन्स जेली, जो मैंने आपको अभी डायग्राम में दिखाया था, ठीक है, सो दिस वाइट कलर इज कॉल्ड एज द वॉर्टन्स जेली, ओके. नाउ अम्बिलिकल कॉर्ड कंटेन्स टू आर्टरीज एंड वन वेन, ठीक है, कितना आर्टरीज उसमें है, टू आर्टरीज एंड वन वेन एंड दे आर कवर्ड विथ वॉटन्स जेली. द अम्बिलिकल वेन सप्लाइज द फीटस विथ ऑक्सीजनेटेड न्यूट्रिएंट रिच प्लस ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा, ठीक है, वेन वर्ड है पर इसमें क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है, अम्बिलिकल वेन एक है एंड इट कंटेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड न्यूट्रिएंट रिच ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा, ओके, ठीक है, तो अम्बिलिकल वेन में कौन सा ब्लड है, इट कंटेन्स अ
this oxygenated nutrient rich blood from the placenta. Okay, now conversely, the fetal heart pumps low oxygen nutrient depleted blood through the umbilical arteries back to the placenta. ठीक है, umbilical cord में we have two arteries and one vein. ठीक है, vein का काम हमने देख लिया कि इसका काम है oxygenated nutrient rich blood, placenta का जो blood है वो umbilical cord से होते हुए umbilical vein से होते हुए ये फीटस तक पहुंच जाएगा, और फीटस के बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और न्यूट्रिएंट डिप्लीटेड मतलब जिसमें न्यूट्रिएंट्स कम है वो ब्लड क्या है वो रिटर्न हो जाता है कहाँ पर, प्लेसेंटा में. किसके थ्रू? इट कम्स थ्रू अम्बिलिकल आर्टरीज. ठीक है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड अम्बिलिकल वेन से आता है एंड अम्बिलिकल आर्टरीज के थ्रू वापस जाता है. ओके, इट एक्सटेंड्स फ्रॉम द अम्बिलिकस ऑफ द फीटस टू द सेंटर ऑफ द प्लेसेंटा. ओके, कहाँ से कहाँ तक है? फीटस के अम्बिलिकस में अटैच्ड है और दूसरा एंड प्लेसेंटा से अटैच्ड है. ओके, टू द सेंटर ऑफ द प्लेसेंटा के सेंटर में इट इज अटैच्ड और इट्स लेंथ रेंजेस फ्रॉम 50 to 60 centimeter और इसका डायमीटर है 1 centimeter. ओके, इसका लेंथ कितना है? 50 to 60 centimeter एंड डायमीटर इज 1 centimeter. ठीक है, अम्बिलिकल कॉर्ड के बारे में हमने क्या क्या पढ़ा? फर्स्ट इज इट कंटेन्स टू आर्टरीज एंड वन वेन. ऑक्सीजनेटेड ब्लड इज इन द अम्बिलिकल वेन एंड टू अम्बिलिकल आर्टरीज दे कंटेन डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस एंड इट इज कैरीड बैक टू द प्लेसेंटा. ओके, एंड इसका लंबाई कितना है? अम्बिलिकस का लंबाई 50 to 60 centimeter, डायमीटर इज अबाउट 1 centimeter. कहाँ से कहाँ तक है? अम्बिलिकस ऑफ द फीटस टू सेंटर ऑफ द प्लेसेंटा. सो दिस इज हाउ इट इज अटैच्ड. अगर आप कट एंड देखेंगे, है ना, अगर अम्बिलिकस कॉर्ड को जब हम लोग काटते हैं, दिस इज हाउ इट लुक्स. अम्बिलिकल, दो अम्बिलिकल आर्टरी एंड दिस अम्बिलिकल वेन. ये कट एंड में भी वैसे दिख रहा है, टू अम्बिलिकल आर्टरीज एंड वन अम्बिलिकल वेन. ठीक है, नाउ व्हाट इज द रोल ऑफ प्लेसेंटा? प्लेसेंटा के बारे में आप डिटेल में गायनिक में पढ़ेंगे, बट यहाँ आई वुड जस्ट लाइक टू टेल, ब्लड फ्रॉम द मदर पासस थ्रू द प्लेसेंटा filtering oxygen, glucose and other nutrients to the baby via the umbilical cord. We have just revised now ki blood from the mother, it passes through the placenta and it filters oxygen, glucose and nutrients. This is all carried. Can you see this? Dekho abhi jo main aapko bata rahi thi, from the umbilicus to the center of the placenta. Dekho placenta ka center hai ye, iske beech se, this is how it goes. Okay, ye to bhi delivery ki baat ka scene hai, this is how it looks. Theek hai, placenta ये बाहर है. ओके, एंड देखो, दिस इज सेंटर अम्बिलिकस एंड हियर इट इज सेंटर. ओके, एंड द प्लेसेंटा, इट अलाउज ऑक्सीजन, ग्लूकोज एंड अदर न्यूट्रिएंट्स टू पास फ्रॉम द मदर टू द फीटस. ठीक है, प्लेसेंटा आल्सो फिल्टर्स ऑफ सब्सटेंसेस दैट कुड बी हार्मफुल टू द बेबी एंड रिमूव्स कार्बन डाइऑक्साइड एंड वेस्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम द बेबीज ब्लड. ठीक है, प्लेसेंटा सिर्फ भेजने का काम नहीं करता, इट ऑल्सो रिमूव्स द सब्सटेंसेज विच कैन बी हार्मफुल टू द बेबी, फिल्टर करके देता है. ओके, ब्लड एंड रिमूव्स द कार्बन डाइऑक्साइड एंड वेस्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम द बेबीज ब्लड. बेबी का जो डीऑक्सीनेटेड ब्लड है दो अम्बिलिकल आर्टरी के द्वारा पहुँचता है प्लेसेंटा में. ओके, सो इट रिमूव्स द कार्बन डाइऑक्साइड एंड वेस्ट प्रोडक्ट्स और ऐसा कुछ सब्सटेंसेज जिससे बेबी को हार्म हो सकता है. The placenta filters out these substances. Okay, so this is how it is there inside the womb. ये देखो fetus and placenta. Okay, तो ये जो है, so this is the uterus. देखो, this is the placenta. यहाँ से एक umbilical cord निकला, इसमें हम नहीं देख पा रहे, it is attached here. Okay, and this is the umbilical cord and this red color is the uterus. This is the placenta, this is the cervix and this is the vagina. Okay, and this is attached to the placenta. Okay, yahan par aisa placenta se attached rahega. Okay, now is lungs in fetal life. The lungs in fetal life, the lungs are filled with fluid and no gas exchange is there. This is the
in fetus and placenta, this is what I wanted to stress. This is the placenta, okay? This is the placenta, and this is the umbilical cord. This is the fetus, and this is the uterine body, and this is the amniotic sac, okay? This is the amniotic sac, okay? So, this is how it is attached, and this is the end part of the cervix, okay? Cervix, and this is the vagina. It's not placenta here, this will be vagina. Now, lungs in fetal life, the lungs are filled with fluid and no gas exchange is there. Maine aapko bataya lungs mein kya hai? It is all filled with fluid because the baby is in the back of amniotic fluid. No gas exchange. The blood vessels around the alveoli are vasoconstricted. ठीक है, ये alveoli है. Alveoli के चारों तरफ का जो blood vessels है वो vasoconstricted है. मतलब उसका blood vessel एकदम constricted है तो gas exchange नहीं हो पाएगा. Okay? Now, fetal circulation during pregnancy. While still in the uterus, the baby's lungs are not being used. Liver it is also not fully developed. So, circulating blood bypasses the lungs and liver by flowing into different pathways and through special opening called shunts. ठीक है? जो चीज़ हमको दिमाग में रखना है, lungs का मैंने आपको बता दिया, lungs बना हुआ है, but function नहीं कर सकता. Why? Because it is all filled with fluid. Liver है, पर वो liver भी ठीक से, it's immature. Okay? Now, circulating blood जो है वो लीवर को भी बाईपास कर देता है. बाईपास मतलब वहाँ नहीं जाता, दूसरे रास्ते चले जाता है. किसके द्वारा? शंट. कौन से शंट रहेगा भी हम लोग आगे सीखेंगे. इट बाईपासस द लंग्स थ्रू स्पेशल शंट्स. फिर हमको क्या ध्यान में रखना है? इन फीटल लाइफ द राइट साइडेड प्रेशर इज मोर देन द लेफ्ट साइडेड प्रेशर. ओके, प्रेशर आप देखेंगे तो राइट साइड का प्रेशर ज़्यादा है ऑफ द इन द हार्ट. राइट साइड प्रेशर इज मोर देन द लेफ्ट साइड प्रेशर. कब? इंट्रायूट्रेन लाइफ में. ओके, नाउ दीज आर द स्पेशल स्ट्रक्चर्स इन फीटल सर्कुलेशन. फर्स्ट इज द प्लेसेंटा वेयर गैस एक्सचेंज टेक्स प्लेस ड्यूरिंग फीटल लाइफ. अम्बिलिकल आर्टरी दे कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस टू द प्लेसेंटा. अम्बिलिकल वेन इट ब्रिंग्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा टू द फीटस. देन देयर इज फोरामेन ओवेल. ठीक है, फोरामेन ओवेल एक इट्स अ होल which connects the left and right atrium. हमको मालूम है heart is divided into four chambers. ऊपर का दो chamber को हम right atrium और left atrium बोलते हैं. दोनों के बीच में एक hole है which connects the और एक pathway है which connects the left and right atrium. This is called as foramen ovale. Ductus venosus से it carries oxygenated blood from the umbilical vein to the inferior vena cava, bypassing the fetal liver. Okay? तो ductus venosus एक छोटा tube-like structure है जिसमें umbilical vein का oxygenated blood ductus venosus से होते हुए inferior vena cava में आ जाएगा. ठीक है, what is ductus venosus? किसके बीच में रहता है ductus venosus? umbilical vein और inferior vena cava. umbilical vein और inferior vena cava के बीच का एक छोटा पाइप है विच इज कॉल्ड एज डक्टस विनोसस. फिर डक्टस आर्टेरियोसस. ओके, दिस कैरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द पल्मोनरी आर्टरी टू द आयोटा. ओके, कहाँ से ब्लड जाएगा? पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड आयोटा में आ जाएगा. किसके द्वारा? डक्टस आर्टेरियोसस, बाईपासिंग द फीटल लंग्स. क्योंकि लंग्स में भेज के मतलब नहीं, बिकॉज गैस एक्सचेंज नहीं होगा तो लंग्स ब्लड विल नॉट बी गोइंग टू द लंग्स, बट इट विल बी carried back to the aorta through a structure which is called as ductus arteriosus, and in this the oxygenated blood from the pulmonary artery goes to the aorta. Okay, now these are the various shunts. Main aage aur diagram bataungi. I was talking about ductus arteriosus aur ye hai ductus venosus, then there is superior superior vena cava. ठीक है, ये है दिस इज सुपीरियर वेना कावा, ऊपर वाला, एंड दिस इज इन्फीरियर वेना कावा. ओके, मैं आपको डिटेल डायग्राम और नेक्स्ट में दिखाऊंगी. सो आई वाज टॉकिंग अबाउट मेनली डक्टस आर्टेरियोसस किसके बीच में है? पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में. डक्टस विनोसस किसके बीच में है? अम्बिलिकल वेन एंड इन्फीरियर वेना कावा. ठीक है, एंड दीज आर, ये देखो प्लेसेंटा यहाँ से निकला तो अम्बिलिकल आर्टरी और अम्बिलिकल वेन है. ओके, नाउ व्हाट इज द पाथवे ऑफ ब्लड फ्लो इन द अनबॉर्न बेबी? कैसा है? फर्स्ट इज
oxygen and nutrients from the mother's blood are transferred across the placenta to the fetus through the umbilical cord. हमको मालूम है umbilical cord है किससे attached है, placenta से attached है, egg and fetus से attached है. तो oxygen and nutrients umbilical जो placenta है उससे आ जाएगा फीटस तक. ठीक है. नाउ थ्रू दिस अम्बिलिकल वेन के द्वारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड प्लेसेंटा से फीटस तक पहुंचता है. ओके. सो वहाँ यहाँ पे लिखा हुआ ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लोस थ्रू द अम्बिलिकल वेन टुवर्ड्स द बेबीज लिवर. ठीक है. अम्बिलिकल वेन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो इट इज 80% सैचुरेटेड and it moves towards the baby's liver. Then it moves through a shunt which is called as ductus venosus. ठीक है. तो umbilical vein और inferior vena cava के बीच का जो structure है, बीच का pipe है, which is called as ductus venosus. ठीक है. तो oxygenated blood कहाँ से आया? Placenta से आया. किसके through आया? Umbilical vein के through आया. Umbilical vein के through बेबी के अम्बिलिकस में एंटर कर लिया और वहाँ से डक्टस विनोसस किसके बीच का स्ट्रक्चर है? इन्फीरियर वेना कावा एंड दी अम्बिलिकल वेन. अम्बिलिकल वेन और इन्फीरियर वेना कावा के बीच का जो शंट है विच इज कॉल्ड एज डक्टस विनोसस. ओके. सो दिस अलाउ सम ऑफ द ब्लड टू गो टू द लिवर. कुछ ब्लड लिवर में चले जाएगा पर मैक्सिमम ब्लड दिस इज हाउ इट गोज. मोस्ट ऑफ द हाईली ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लोस टू द इन्फीरियर वेना कावा and then into the right atrium of the heart. ठीक है. हमको मालूम है superior vena cava और inferior vena cava से blood जो है वो right atrium में drain होता है. These are called deoxygenated blood. ठीक है. umbilical vein में कौन सा blood था? Oxygenated. ductus venosus में कौन सा blood है? Oxygenated. पर अभी जब inferior vena cava में पहुंचा तो उसमें already deoxygenated blood है. Okay. And this blood, maximum of this blood joins the inferior vena cava and then into the right atrium of the heart. ये हमको मालूम है कि inferior vena cava कहाँ जाके drain होता है? Right atrium. Superior vena cava और inferior vena cava. Superior vena cava upper side से जो deoxygenated blood है उसको लेकर आता है. Inferior vena cava lower part of the body से deoxygenated blood लेके आ रहा है. Now it contains deoxygenated blood और अभी कौन सा blood आ रहा था? Oxygenated. So now you have mixed blood. ठीक है. Now you have mixed blood. Okay. क्योंकि inferior vena cava में already deoxygenated blood है. अब oxygenated blood is inferior vena cava में mix हो जाता है. Okay. And it drains and we know that it inferior vena cava they drain into the right atrium. So this is how ये देखो ये liver है. ठीक है. And this is the umbilical vein. Umbilical vein जो है this is this black portion is called as ductus venosus. Okay. This is called as ductus venosus. किसके बीच में है? Umbilical vein और inferior vena cava. Umbilical vein और inferior vena cava के बीच का structure है which is called as ductus venosus. Okay. Now, most of the blood flows from the right atrium to the left atrium through a shunt which is called as foramen ovale. अब right atrium में blood आया. देखो एक चीज़ हमको समझना ये है कि right atrium में inferior vena cava में जो blood है deoxygenated उसको भी आना है. Plus अभी ductus venosus के through और भी blood मिल गया which was oxygenated. तो ये extra blood plus the original blood दोनों अभी कहाँ कहाँ पर है? फिर सुपीरियर वेना कावा का भी ब्लड आ रहा है. सो व्हाट यू फाइंड इज द मोस्ट ऑफ द ब्लड ऑफ द राइट एट्रियम अप्रॉक्सीमेटली 80% दे मूव थ्रू अ शंट विच इज कॉल्ड एज फोरामेन ओवेल. फोरामेन ओवेल एक शंट का नाम है किसके बीच में? राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में. ओके. सो द ब्लड गोज थ्रू देयर शंट विच इज कॉल्ड देन एंड दिस ऑकर्स which is called as foramen ovale. Right atrium and left atrium के बीच में connection है जिसको हम कहते हैं foramen ovale. Okay. Now then it is then pumped into the large artery coming from the heart that is ascending aorta. Okay. फिर जो है this ये जो blood है कहाँ से आया? Right atrium से left atrium आया. किसके through आया? एक hole के through which is called as foramen ovale. Okay.
नाउ दिस फोरामेन ओवेल का ब्लड अभी किस में आ गया, लेफ्ट एट्रियम में. लेफ्ट एट्रियम का ब्लड कहाँ जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा. लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड आयोटा से होते हुए इट स्प्रेड थ्रू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. ठीक है, सी दिस इज हाउ फोरामेन ओवेल लुक्स लाइक. कैन आप देख रहे हैं यहाँ पर, सी दिस इज राइट एट्रियम, दिस इज लेफ्ट एट्रियम विच इज सीन इन रेड. और यहाँ का ब्लड, ओके, इन्फीरियर वेना कावा, सुपीरियर वेना कावा का ब्लड यहाँ पे आता है. और इसका जो ब्लड है, क्योंकि अभी प्रेशर ज़्यादा है कहाँ का, राइट साइड का. प्रेशर कैसे ज़्यादा हुआ, क्योंकि एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऑफ ब्लड है. सुपीरियर वेना कावा हैज़ इट्स ओन वॉल्यूम ऑफ ब्लड, इन्फीरियर वेना कावा हैज़ इट्स ओन वॉल्यूम ऑफ ब्लड. ठीक है, एंड प्लस अभी जो डक्टस वेनोसस के थ्रू उसको जो ब्लड मिला, ठीक है, सो दिस बिकम्स, ये राइट साइड का प्रेशर इज मोर. ओके, तो हमको मालूम है फिजिक्स में क्या है, प्रेशर, कोई भी चीज़ मूव करता है, प्रेशर फ्रॉम द हायर एरिया विल गो टू अ लोअर एरिया. तो राइट साइड का प्रेशर होगा तो राइट साइड का ब्लड जो है वो लेफ्ट एट्रियम में चला जाएगा. ओके, ये भी वही डायग्राम है, दिस इज पेटेंट फोरामेन ओवेल. ठीक है, सबको क्लियर है आई थिंक. फोरामेन ओवेल इज ओपनिंग बिटवीन राइट एट्रियम एंड लेफ्ट एट्रियम. तो राइट एट्रियम में ब्लड पहुंच गया, नाउ इट इज फिल्ड विद सुपीरियर वेना कावा का ब्लड, इन्फीरियर वेना कावा का ब्लड और जो ब्लड उसको डक्टस विनोसस से मिला, ये सारा ब्लड यहाँ पर है. सो यहाँ का प्रेशर बढ़ जाता है, तो यहाँ से इस ओपनिंग के थ्रू इट गोज टू द लेफ्ट एट्रियम. ओके, नाउ आयोटा में लेफ्ट एट्रियम का ब्लड कहाँ जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा. लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड कहाँ जाएगा, आयोटा में जाएगा. एंड थ्रू द आयोटा इट गोज टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. ठीक है, सो ब्लड रिटर्निंग टू द हार्ट फ्रॉम द फीटल बॉडी दैट इज सुपीरियर वेना कावा कंटेन्स कार्बन डाइऑक्साइड एंड वेस्ट प्रोडक्ट्स एज इट एंटर्स द राइट एट्रियम. एंड राइट एट्रियम ऑल्सो कंटेन्स रिमेनिंग ब्लड फ्रॉम इन्फीरियर वेना कावा. ठीक है, नाउ अब राइट एट्रियम में क्या क्या है, इट सुपीरियर वेना कावा का भी ब्लड है. ओके, और जो इन्फीरियर वेना कावा का ब्लड जो आया था वो फोरामेन ओवेल से 80% अप्रॉक्सीमेटली 80% तो शिफ्ट हो गया. कहाँ पर, लेफ्ट एट्रियम में. राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में शिफ्ट हो जाता है. ओके, सो अब जो बचा वाला ब्लड है, कौन कौन सा ब्लड बचा है, सुपीरियर वेना कावा का ब्लड बचा है और जो ब्लड शिफ्ट नहीं हो पाया, सो दैट ब्लड रिमेन्स. ठीक है, सो राइट एट्रियम ऑल्सो कंटेन्स रिमेनिंग ब्लड ऑफ इन्फीरियर वेना कावा. सो ब्लड फ्रॉम द राइट एट्रियम फ्लोस डाउन इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल. ये हम राइट वेंट्रिकल, ये तो हम लोग को नॉर्मल कहानी पता है कि लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल. ओके, सो ब्लड फ्रॉम द राइट एट्रियम फ्लोस डाउन इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल व्हिच नॉर्मली वुड बी सेंट टू द लंग्स फॉर ऑक्सीजनेटेड थ्रू पल्मोनरी आर्टरी. ठीक है, आप एनाटॉमी आप ध्यान रखना, अभी ब्लड जो है वो अभी राइट साइड में. ठीक है, 80% चलेगा, मैं आपको फ्लो चार्ट में दिखाऊंगी आगे, देन योर कंसेप्ट विल बी क्लियर. अप्रॉक्सीमेटली 80% ऑफ द ब्लड हैज़ बीन शिफ्टेड फ्रॉम द लेफ्ट एट्रियम, फ्रॉम द राइट एट्रियम टू द लेफ्ट एट्रियम. राइट एट्रियम का जो ब्लड था वो लेफ्ट एट्रियम में 80% चले गया, तो कितना परसेंट बचा, ओनली 10-20%. सो दिस 20% ब्लड फ्रॉम द राइट एट्रियम फ्लोज इन टू द राइट वेंट्रिकल वेर वी नॉर्मली विड बी सेंट टू लंग्स टू बी ऑक्सीजनेटेड बाय ऑक्सीजनेटेड थ्रू पल्मोनरी आर्टरी. ठीक है, अब राइट एट्रियम में बचा हुआ ब्लड है, राइट एट्रियम में ब्लड कौन सा बचा है जो शिफ्ट नहीं हो पाया, सो दैट ब्लड प्लस सुपीरियर वेना कावा का भी ब्लड है, ये ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ गया. राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाता है, पल्मोनरी आर्टरी से, और पल्मोनरी आर्टरी का दो ब्रांच रहता है दोनों लंग्स में, पर अभी इश्यू क्या है, दोनों लंग्स काम नहीं कर रहा है, तो ये ब्लड आगे भेज के मतलब नहीं है, लंग्स में नहीं भेज सकते. सो नाउ यू हैव द थर्ड वन, थर्ड शंट विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसस. सो ब्लड फ्लोज फ्रॉम द पल्मोनरी आर्टरी इन टू द आयोटा. पल्मोनरी आर्टरी और आयोटा के बीच में से दिस इज ये आयोटा है और ये है पल्मोनरी आर्टरी. इसके बीच का जो कनेक्शन है विच इज कॉल्ड एज दी
डक्टस आर्टेरियोसिस, ठीक है, किसके बीच में, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में एक शंट है विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस, किसके बीच में, पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा के बीच में, ठीक है. नाउ एओर्टा हैज नाउ ब्लड ऑफ राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल. लेफ्ट वेंट्रिकल से तो एओर्टा एराइज हुआ था, उसमें ऑलरेडी है ब्लड, है ना, और इसमें अभी डक्टस आर्टेरियोसिस से जो ब्लड लेफ्ट साइड से लंग्स को और जाना था वहाँ नहीं जाके, ये एक जो स्ट्रक्चर है डक्टस आर्टेरियोसिस का, किसके बीच में है, डक्टस आर्टरी. सो दिस इज आई थिंक द कंसेप्ट इज क्लियर. मैं आगे फ्लो चार्ट बताई हूँ तो इससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है. सो एओर्टा हैज़ नाउ ब्लड फ्रॉम द राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, क्योंकि एओर्टा में ऑलरेडी जो ब्लड फोरामेन ओवेल से आया था वो ब्लड भी है, और अभी डक्टस आर्टेरियोसिस से जो बचा वाला ब्लड है वो भी एओर्टा में आ जाता है. एंड द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिटर्न्स टू द प्लेसेंटा थ्रू टू अम्बिलिकल आर्टरीज, ठीक है. सी दिस इज डक्टस आर्टेरियोसिस, ओके, ये एओर्टा है, पल्मोनरी आर्टरी, सेम थिंग हियर, ओके, द एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी. नाउ दिस इज फ्लो चार्ट ऑफ फीटल सर्कुलेशन. ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा कैसे आएगा, एंटर्स द फीटस थ्रू द अम्बिलिकस बाई अम्बिलिकल वेन, अम्बिलिकल वेन से होते हुए आएगा, ठीक है. ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ब्लड फ्रॉम द अम्बिलिकल वेन बाईपासस द लिवर एंड जॉइंट्स इन्फीरियर वेना कावा, ठीक है. अब जो ब्लड जो है अम्बिलिकल वेन का लिवर में नहीं जाएगा, बट इट जॉइंट्स इन्फीरियर वेना कावा, इन्फीरियर वेना कावा में जॉइन कर लेगा. नाउ मिक्स ब्लड ऑफ इन्फीरियर, मैं क्यों मिक्स ब्लड यहाँ लिखी हूँ, क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड अम्बिलिकल वेन का प्लस इन्फीरियर वेना कावा में ऑलरेडी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी से आ रहा है, ठीक है. सो दैट इज व्हाई आई हैव रिटन मिक्स्ड ब्लड, बिकॉज इट कंटेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड विच वॉज ट्रांसफर्ड टू द इन्फीरियर वेना कावा थ्रू डक्टस विनोसिस, वो भी ब्लड है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी है, ओके. सो मोस्ट ऑफ द ब्लड फ्रॉम द राइट एट्रियम एंटर्स द लेफ्ट एट्रियम. अब राइट एट्रियम का प्रेशर बढ़ गया, मैक्सिमम ब्लड अप्रॉक्सीमेटली 80% ब्लड इज शिफ्टेड फ्रॉम द मोस्ट ऑफ द ब्लड कम्स फ्रॉम द राइट एट्रियम टू द लेफ्ट एट्रियम थ्रू फोरामेन ओवल. राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में एक होल बना हुआ है, दैट इज कॉल्ड एज फोरामेन ओवल, ओके. अभी आप स्टेप्स बाई स्टेप्स वी आर नाउ लर्निंग, ठीक है. आपको बात समझ में आ रहा है, शैल आई रिवाइज इट अगेन. फर्स्ट इज ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा, इट एंटर्स द फीटस थ्रू द अम्बिलिकस बाय अम्बिलिकल वेन, अम्बिलिकल वेन से आ गया, अम्बिलिकल वेन लिवर में नहीं जाता है, पर वो क्या करेगा, लिवर को क्रॉस करेगा और दिस जॉइंट्स द इन्फीरियर वेना कावा, ठीक है, थ्रू डक्टस विनोसिस, ठीक है. इट जॉइंट्स टू द इन्फीरियर वेना कावा थ्रू डक्टस विनोसिस, ठीक है. तो डक्टस विनोसिस कहाँ पर है, अम्बिलिकल वेन और इन्फीरियर वेना कावा के बीच का जो कड़ी है या बीच का जो पाइप है, दैट इज कॉल्ड एज डक्टस विनोसिस, ओके. सो मिक्स्ड ब्लड ऑफ इन्फीरियर वेना कावा ड्रेन्स इन द राइट एट्रियम. अब हमको मालूम है इन्फीरियर वेना कावा कहाँ ब्लड जाता है, इट ग्लोज टू द राइट एट्रियम. मोस्ट ऑफ द ब्लड फ्रॉम द राइट एट्रियम एंटर्स द लेफ्ट एट्रियम थ्रू फोरामेन ओवल. अब राइट एट्रियम के राइट और लेफ्ट एट्रियम के बीच में एक होल बना है विच इज कॉल्ड एज फोरामेन ओवल, और 80% ऑफ द ब्लड जो है फोरामेन ओवल के थ्रू राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में चले जाता है. इंट्रायूटराइन लाइफ में राइट एट्रियम का प्रेशर ज़्यादा एज कम्पेयर टू लेफ्ट एट्रियम, ठीक है. नाउ ब्लड फ्रॉम लेफ्ट एट्रियम एंटर्स द लेफ्ट वेंट्रिकल. लेफ्ट एट्रियम से ब्लड कहाँ जाता है, लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा. लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड कहाँ जाएगा, एओर्टा में जाएगा, और एओर्टा से पूरी जगह पूरे पार्ट्स ऑफ द बॉडी में चले जाएगा, ओके. नाउ रिमेनिंग ब्लड इन लेफ्ट एट्रियम. अब 80% ब्लड चले गया अप्रॉक्सीमेटली, 20% बचा. अब ये रिमेनिंग ब्लड जो है इट एंटर्स द राइट वेंट्रिकल. राइट एट्रियम से कहाँ चले गया, राइट वेंट्रिकल, ओके. और राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ निकलता है, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू इट गोज टू लंग्स. पर यहाँ पे ब्लड फ्रॉम द पल्मोनरी आर्टरी एंटर्स द एओर्टा थ्रू द डक्टस आर्टेरियोसिस इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द लंग्स, ठीक है.
लंग्स में नहीं जाता, क्योंकि लंग्स में अभी मैंने आपको बताया था इट इज़ फिल्ड विथ फ्लूइड, सो देर इज़ नो सेंस ऑफ सेंडिंग द ब्लड टू द लंग्स. लंग्स बना हुआ है पर काम नहीं कर रहा है बिकॉज ऑफ द फ्लूइड. ओके, सो अब यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में एक स्ट्रक्चर है विच इज कॉल्ड एज पल्मोनरी, दिस इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस. किसके बीच में? पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में. पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा के बीच में एक अटैचमेंट है विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस. तो 80% ऑफ द ब्लड फोरामेन ओवल की थ्रू राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में आ गया, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में चले गया, लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या अराइज होता है? एओर्टा अराइज होता है, एओर्टा में चले गया. ठीक है, अब बचा वाला जो 20% ब्लड है, नाउ 20% ऑफ द ब्लड विच इज प्रेजेंट इन द राइट एट्रियम गोज टू द राइट वेंट्रिकल, और राइट वेंट्रिकल से क्या निकलता है? पल्मोनरी आर्टरी, और पल्मोनरी आर्टरी हैज टू ब्रांचेस, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड, दोनों लंग्स में जाएगा. ठीक है, पर अब नहीं जा सकता. व्हाई? बिकॉज लंग्स आर नॉट फंक्शनिंग. सो वहाँ पर एक ट्यूब विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस. किसके बीच में? पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा. तो जो 20% ऑफ द ब्लड राइट में बच गया था वो भी फाइनली कहाँ पर आ जाता है? एओर्टा में आ जाता है. ओके, एंड दिस ब्लड सर्कुलेट्स टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी. ठीक है, एंड डीऑक्सीनेटेड ब्लड फ्रॉम द फीटस इट गोज टू द प्लेसेंटा थ्रू टू पल्मोनरी आर्टरी. ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दो पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा वापस प्लेसेंटा में चले जाएगा. ठीक है, तो यहाँ हमको दिमाग में क्या रखना है? आई विल जस्ट रिवाइज इट अगेन. ऑक्सीजनेटेड ब्लड प्लेसेंटा से आया, किसके थ्रू आया? पल्मोनरी अम्बिलिकल वेन के थ्रू आया. ठीक है, अम्बिलिकल वेन का जो ब्लड है वो डक्टस विनोसस के थ्रू इन्फीरियर वेना कावा में चले गया. ठीक है, लिवर में नहीं जाकर इट गोज टू इन्फीरियर वेना कावा. तो अम्बिलिकल वेन और इन्फीरियर वेना कावा के बीच का जो छोटा पाइप है दैट इज कॉल्ड एज डक्टस विनोसस. ओके, सो अब यहाँ पे मिक्स्ड ब्लड है. क्यों मिक्स्ड ब्लड है? क्योंकि इन्फीरियर वेना कावा में ऑलरेडी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और यहाँ पर अभी अम्बिलिकल वेन का जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था इट इज नाउ मिक्स्ड ब्लड. ओके, इट कंटेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑल्सो, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑल्सो. ओके, नाउ दिस मिक्स्ड ब्लड ऑफ इन्फीरियर वेना कावा कहाँ पे आ गया? राइट एट्रियम. राइट एट्रियम का ब्लड लेफ्ट एट्रियम में गया क्योंकि वहाँ पे होल है बीच में विच इज कॉल्ड एज फोरामेन ओवेल, और लेफ्ट एट्रियम का ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में गया, लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड एओर्टा में गया एंड इट सर्कुलेट्स टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. ओके, और बचा वाला जो ब्लड है राइट एट्रियम का वो राइट वेंट्रिकल में आ गया, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में आ गया. पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड लंग्स में नहीं जाता पर एक छोटा पाइप लगा हुआ है बिटवीन पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस. ओके, एंड अब नाउ द एओर्टा कंटेन्स द होल ऑफ द ब्लड. जो 80% उसको फोरामेन ओवल के थ्रू राइट साइड में आ गया, लेफ्ट साइड में आ गया था, और अभी डक्टस आर्टेरियोसिस के थ्रू भी आ गया है. ठीक है, नाउ इट दिस ब्लड सर्कुलेट्स टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है इट रिटर्न्स टू द प्लेसेंटा थ्रू टू अम्बिलिकल आर्टरी. ठीक है, आर्टरी वर्ड है पर इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और अम्बिलिकल वेन है, इट कंटेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड. सो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कम्स फ्रॉम द प्लेसेंटा थ्रू अम्बिलिकल वेन एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड goes back to the placenta through two umbilical arteries. ठीक है, आई थिंक योर कंसेप्ट इज क्लियर नाउ. देखो ये placenta है, यहाँ से umbilical vein आया. ठीक है, और देखो यहाँ ductus artery, एक थोड़ा पार्ट लिवर में जाता है, रेस्ट मैक्सिमम पार्ट इट कम्स ये. देखो दिस इज ductus venosus और ये inferior vena cava में चले गया. अब inferior vena cava का ब्लड कहाँ आता है? राइट एट्रियम. राइट एट्रियम का ब्लड लेफ्ट एट्रियम में चले जाता है थ्रू फोरामेन ओवेल. फोरामेन ओवेल का ब्लड फोरामेन ओवेल के थ्रू ब्लड कहाँ पर आ गया? लेफ्ट एट्रियम. लेफ्ट एट्रियम का ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में चले गया. लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड फिर एओर्टा में चले जाता है. ओके, अब ये बचा हुआ जो ब्लड है राइट एट्रियम का, ये राइट वेंट्रिकल में जाएगा. राइट वेंट्रिकल से ये पल्मोनरी आर्टरी अराइज होता है. नाउ यू हैव डक्टस आर्टेरियोसिस बिटवीन पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा. ठीक है, तो यहाँ का ब्लड इट विल गो टू द एओर्टा
एंड देखो जो डिऑक्सिनेटेड ब्लड है इट रिटर्न्स बैक टू द प्लेसेंटा, ठीक है, थ्रू टू अम्बिलिकल आर्टरीज, ठीक है. नाउ दिस वाज ऑल अबाउट फीटल सर्कुलेशन. नाउ व्हेन द बेबी इज टेकिंग बर्थ देर आर सर्टेन चेंजेस, ठीक है. हमारे अभी व्हाट द हार्ट व्हाट वी हैव, we don't have ductus arteriosus, we don't have ductus venosus, we don't have foramen ovale. Hamare normal structure of heart mein ye teenon nahi hai, ductus arteriosus bhi nahi hai, ductus venosus bhi nahi hai, foramen ovale bhi nahi hai. Now these are the changes because they are not required when the baby has taken birth. Now these are the changes which occurs after the birth of the baby. At birth, when the infant breathes for the first time, there is decrease in the resistance in the pulmonary vasculature, which causes the pressure in the left atrium to increase relative to the presence of pressure of right atrium. मैं अभी आपको बता रही, हमको मालूम है जैसे बेबी आउट होता है ना, बर्थ कैनाल से जैसे बेबी बाहर आता है, the first thing which the baby does is the baby cries, ठीक है. सबसे पहला जैसे बेबी बाहर आता है बेबी cries for the first time, रोता है, ठीक है. So when the baby cries for the first time, the lungs expand for the first time. ठीक है. When the baby cries for the first time, air enter करता है और lungs तब expand होता है. Lungs पहले था पर expand नहीं हो रहा था. There was no gas exchange. Okay. So when the baby breathes for the first time, there is decrease in the resistance. अब क्या है lungs pulmonary vasculature मतलब alveoli के चारों तरफ में आगे आपको diagram उसका दिखाऊंगी. एल्वेलाई के चारों तरफ माइन्यूट ब्लड वेसल्स रहते हैं, उसका रेजिस्टेंस नहीं है. रेजिस्टेंस मतलब जो वो पहले कॉन्स्ट्रिक्टेड था वो रास्ता खुल जाता है, और इस कारण ये सारे चेंजेस के कारण प्रेशर इन द लेफ्ट एट्रियम बढ़ जाता है एज कम्पेयर टू द राइट एट्रियम. फीटल लाइफ में राइट साइड का प्रेशर ज़्यादा था एज कम्पेयर टू द लेफ्ट साइड, बट सून आफ्टर बर्थ प्रेशर इन द लेफ्ट साइड इज मोर एज कम्पेयर टू द राइट साइड, एंड दिस ऑकर्स बिकॉज इन इन्फेंट्स breathes for the first time, the lungs expand and the blood vessels which were constricted they also becomes vasodilated. So, iske karan kya hota hai? This leads to pressure in the left atrium is now more as compared to the right atrium. So, is pressure se foramen ovale close ho jata hai. Dekho, yahan ka blood, pehle yahan ka pressure jyada tha, to yahan se blood flow hoke idhar aata foramen ovale. But after the birth, yahan ka pressure jyada ho gaya, तो ये इट इज लाइक अ फ्लैप, ये आपको दिख रहा है ना फोरामेन ओवल एक फ्लैप जैसा, इट इज नॉट अ होल बट इट इज फ्लैप. फ्लैप मतलब एक ढक्कन जैसा. तो जैसे लेफ्ट साइड का प्रेशर बढ़ा तो ये ढक्कन क्लोज हो गया. कौन सा? फोरामेन ओवल. फोरामेन ओवल देखो ये फ्लैप आपको दिख रहा है ऐसा, देखो ये यहाँ एक एंड है, यहाँ एक एंड है. सो दिस क्लोजेस क्यों? क्योंकि लेफ्ट साइड का प्रेशर बढ़ गया. सो ये आप स्ट्रक्चर देखने से आपको बात समझ में आ जाएगा. यहाँ का प्रेशर फीटल लाइफ में ज़्यादा था तो ब्लड यहाँ से फोरामेन ओवल के थ्रू वहाँ चले गया लेफ्ट साइड में, बट आफ्टर द बर्थ द प्रेशर इन द लेफ्ट साइड इंक्रीजेस, तो ये जो फ्लैप है दिस क्लोजेस. ओके, दिस क्लोजेस. सो दिस इज फर्स्ट थिंग विच ऑकर्स. ओके, क्लोजर ऑफ फोरामेन ओवल. ओके, now at birth the baby's lungs are filled with fluids, they are not inflated. The baby takes breath within first 10 seconds of the delivery. Okay, so once a baby takes a first breath there are number of changes which occurs. There is increased oxygen in the lungs which causes a decrease in the blood flow resistance to the lungs. Fifth, there is vasodilatation in the blood vessels around the alveoli. Fluid drains or is absorbed from the respiratory systems. The lungs inflate and begin working for their own, moving oxygen into the bloodstream and removing carbon dioxide by breathing out. ठीक है, ये मैं आपको जो भी मैंने आपको बताया दिस दीज आर सेम थिंग विच आर रिटन. जैसे बेबी आउट होता है विदिन 10 सेकेंड्स द बेबी क्राइज फॉर द लंग्स फर्स्ट टाइम, द लंग्स एक्सपैंड फॉर द फर्स्ट टाइम, एंड जो भी रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस मतलब जो एल्वेलाई के चारों तरफ का ब्लड वेसल जो कॉन्स्ट्रिक्टेड था वो डायलेट हो जाता है. देर इज the gas exchange starts. Okay, the lungs inflate and begin working of their own, and it moves oxygen into the bloodstream because the baby is now in air. जो amniotic bag था वो अभी हट गया है. The baby is now in room air, and room air contains oxygen.
the room air contains 21% oxygen. So the baby, when the baby takes, cries for the first time, the lungs expand and they continue to work, okay. And the baby is able to remove carbon dioxide by breathing out, ठीक है. तो अभी क्या था, fetal life में कार्बन ऑक्सीजन चाहिए था तो प्लेसेंटा के थ्रू अम्बिलिकल कॉर्ड से आ रहा था एंड डीऑक्सीनेटेड ब्लड और द कार्बन डाइऑक्साइड वाज गोइंग बैक टू द प्लेसेंटा थ्रू टू अम्बिलिकल आर्टरीज. पर अब इस कुछ की ज़रूरत नहीं है. व्हाई? बिकॉज द बेबी इज एबल टू टेक इन एयर एंड एयर विच कंटेन्स ऑक्सीजन एंड इज एबल टू ब्रिंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड थ्रू एक्सलेशन. ठीक है, अब उसको प्लेसेंटा की ज़रूरत नहीं है. ओके, सी दिस इज, ये है फीटल लंग, फ्लूइड से भरा हुआ है. जैसे एयर, जैसे बेबी ब्रीथ करते एयर अंदर आया, फर्स्ट ब्रेथ में देखो आधा, सेकेंड ब्रेथ में थोड़ा सा, थर्ड ब्रेथ आते तक द होल फ्लूइड ये पूरा एब्जॉर्ब हो जाता है साइड के ब्लड वेसल्स में, दे एब्जॉर्ब एंड इट इज फिल्ड विद एयर. सो फ्लूइड इन द एल्वेलाई इज रिप्लेस्ड विद एयर, लंग्स एक्सपैंड and they get filled with air. ठीक है, next diagram also मैं दिखा रही हूँ. This is a better diagram. देखो fetal lung, ये air आया. Can you see this blue color? अब यहाँ पूरा white हो गया. See the baby cries, the takes the first breath, the air enters the alveoli, alveolar fluid gets absorbed. ये देखो, ठीक है, ये blood vessels पहले constricted था, ठीक है, now it is dilated. इसीलिए fluid absorb हो जाता है. Okay, so the alveolar fluid gets absorbed. Increased PO2 है, this relaxes the pulmonary arterioles. ये देखो यहाँ एकदम constricted था. Can you see this black color? So this is dilatation of pulmonary arterioles and decreased pulmonary vascular resistance. Pulmonary vascular resistance मतलब अब air entry में कोई problem नहीं है. Blood vessels जो constricted था, that is now pulmonary vascular resistance का मतलब है these constricted blood vessels are now dilated. Okay? बिकॉज दे रेजिस्टेंस इज डिक्रीज्ड. ठीक है, तो दिस इज जस्ट अ फ्लो चार्ट. बेबी क्राइज फॉर द फर्स्ट टाइम, जैसे क्राई किया, पहला ब्रेथ लिया, एयर कहाँ पे चले गया, एल्वेलाई में, दिस इज एल्वेलाई. ओके, एंड द फ्लूइड जो इसके अंदर था, दिस गेट्स एब्जॉर्ब क्योंकि ब्लड वेसल्स डायलेट हो रहा है. PO2 विल इंक्रीज, देर इज रिलैक्सेशन ऑफ पल्मोनरी आर्ट्रियोल्स एंड विच लीड्स टू डिक्रीज पल्मोनरी वैस्कुलर रेजिस्टेंस. PVRS pulmonary vascular resistance. Okay, now additionally अभी देखो foramen ovale close हो गया. देखो changes क्या क्या है. First is foramen ovale close क्यों हुआ, because left side का pressure is more as compared to right side. Foramen ovale close हो गया. Lungs पहले was filled with fluid, now जैसे baby cry किया तो that is also over. Now fluid अभी lungs में नहीं है. By third breath the whole of the fluid is absorbed and लंग्स स्टार्ट्स फंक्शनिंग. एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगी, व्हेन द बेबी इज पासिंग थ्रू द बर्थ कैनाल, स्पेशली ड्यूरिंग अ वेजाइनल बर्थ, स्पेस बहुत ज़्यादा नहीं, इट इज़ ओनली 10 सेंटीमीटर, देयर इज ओनली 10 सेंटीमीटर डायलेटेशन. ओके, आपका छोटा स्केल जो आप यूज़ करते हैं दैट इज 15 सेंटीमीटर, तो उससे छोटा, उतने छोटे जगह में से द बेबी इज टेकिंग बर्थ. इतना बड़ा बेबी उतने छोटे जगह में से, आप कैसे बेबी बर्थ होता है, आप मिडवाइफरी में यू विल बी लर्निंग द थिंग्स इन डिटेल. यहाँ मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि सी दिस लंग्स आर ऑल फिल्ड विद फ्लूइड. सो व्हेन द बेबी पासस थ्रू द बर्थ कैनाल, थ्रू द नैरो बर्थ कैनाल, द रिब केज गेट स्क्वीज्ड और बहुत कुछ फ्लूइड वैसे भी बाहर आ जाता है. ठीक है, बहुत सारा फ्लूइड जो है वो व्हेन द बेबी इज स्क्वीज्ड थ्रू द बर्थ कैनाल फ्लूइड आ जाता है. फिर बचा खुचा जो ब्लड है व्हेन द बेबी टेक्स इन ब्रेथ वो एब्जॉर्ब हो जाता है. ओके, नाउ वी हैव अनदर स्ट्रक्चर विच इज कॉल्ड एज डक्टस आर्टेरियोसिस. ओके, सो देर इज इंक्रीज इन द कंसेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन इन द ब्लड लीड्स टू डिक्रीज इन प्रोस्टाग्लैंडिंस. ठीक है, ये डक्टस आर्टेरियोसिस जो है क्लोज इसलिए हो जाता है दो कारण से. फर्स्ट इज इन ऑक्सीजन बढ़ गया तो प्रोस्टाग्लैंडिंस कम हो जाता है. ओके, so when there is increase in the concentration of oxygen there is decrease in prostaglandin. Prostaglandin bada rahega to ductus khula rahega, ductus arteriosus. So in presence of oxygen causes the prostaglandin to decrease. Okay, and these closures prevent blood from bypassing. To ab
पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड कहाँ जाना है, लंग्स में जाना है, वो लंग्स में जाएगा. ओके, इट गोज टू द लंग्स एंड द डक्टस आर्टेरियोसस आल्सो क्लोजेस. ओके, नाउ फिर है डक्टस विनोसस. डक्टस विनोसस जब हम लोग अम्बिलिकल कॉर्ड क्लैंप करके कट करते हैं आफ्टर द बर्थ ऑफ द बेबी, वी क्लैंप एंड कट द कॉर्ड विद इन 1-3 मिनट्स. ठीक है, तो अम्बिलिकल कॉर्ड से ही ब्लड जा रहा था, डक्टस विनोस, अम्बिलिकल वेन, डक्टस विनोसस. सो ऑल दो स्ट्रक्चर्स चेंजेस. ओके, अम्बिलिकल आर्टरीज, अम्बिलिकल वेन, ऑल दोस, दैट इज ऑल कट. ओके, एंड दीज आर द रेमिनेंट्स. रेमिनेंट्स मतलब क्या बन जाता है, फोरामेन ओवल क्लोज हो गया, इट बिकम्स फोसा वैलिस. अम्बिलिकल वेन द इंट्रा एब्डोमिनल पार्ट, अम्बिलिकल वेन, इट बिकम्स लिगामेंटम टेरिस. ठीक है, अम्बिलिकल वेन क्या बन जाता है, लिगामेंटम टेरिस. डक्टस विनोसस बिकम्स लिगामेंटम विनोसम. ओके, एंड अम्बिलिकल आर्टरीज एंड एब्डोमिनल लिगामेंट्स बिकम मीडियल अम्बिलिकल लिगामेंट्स एंड सुपीरियर वेसिकुलर आर्टरी. अम्बिलिकल आर्टरी क्या बन जाता है, मीडियल अम्बिलिकल लिगामेंट्स एंड एब्डोमिनल लिगामेंट्स दे बिकम सुपीरियर वेसिकुलर आर्टरी. ओके, एंड दे सप्लाई द यूरिनरी ब्लैडर. एंड डक्टम आर्टेरियोसम बिकम्स लिगामेंटम आर्टेरियोसम. ओके, सो प्लीज लर्न दिस वर्ड्स. फोरामेन ओवल बिकम्स फोसा वैलिस, अम्बिलिकल वेन बिकम्स लिगामेंटम टेरिस, डक्टस विनोसस बिकम्स लिगामेंटम विनोसम, डक्टस आर्टेरियोसम बिकम लिगामेंटम आर्टेरियोसम, एंड अम्बिलिकल आर्टरीज एंड एब्डोमिनल लिगामेंट्स दे बिकम मीडियल अम्बिलिकल लिगामेंट्स एंड सुपीरियर वेसिकुलर आर्टरी विच सप्लाइज द ब्लैडर. ओके, नाउ दीज आर द चेंजेस, शंट फंक्शनल क्लोजर, एनाटॉमिकल क्लोजर एंड रेमिनेंट. ओके, चेंजेस इन द फीटल सर्कुलेशन आफ्टर बर्थ. डक्टस आर्टेरियोसस फंक्शनल क्लोजर 10-96 आवर्स. ठीक है, तुरंत इट स्टार्ट्स नैरोइंग पर तुरंत बंद नहीं होता, इट टेक्स 10-96 आवर्स फॉर द फंक्शनल टू क्लोज. ओके, एनाटॉमिकल क्लोजर जो है 2-3 वीक्स लग जाता है. ओके, एंड बिकम्स लिगामेंटम आर्टेरियोसम. फोरामेन ओवल विद इन मिनट्स, विद इन सेवरल मिनट्स आफ्टर बर्थ, एंड एनाटॉमिकल क्लोजर पूरी रीति से अच्छे से क्लोज होने में इट दिस इज 1 ईयर. After this becomes fossa valles and ductus venosus within several minutes after birth, this also closes, functional closure and anatomical closure, it occurs within 3-7 days of birth and becomes ligamentum venosum. And umbilical arteries becomes umbilical ligaments and umbilical vein become ligamentum teres. Okay, these are the changes. Now, what is the difference between fetal versus infant circulation? Fetal, there is low pressure system, here it is high pressure system. यर इट वॉज राइट टू लेफ्ट शंट, क्योंकि राइट एट्रियम का ब्लड लेफ्ट एट्रियम में जा रहा था, इधर राइट लेफ्ट टू राइट है. ठीक है, लेफ्ट टू राइट ब्लड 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 फ्लो. ओके, एंड लंग्स आर नॉट फंक्शनल, लंग्स आर फंक्शनल. इंक्रीज पल्मोनरी रेजिस्टेंस, डिक्रीज पल्मोनरी रेजिस्टेंस, डिक्रीज सिस्टमिक रेजिस्टेंस, इंक्रीज सिस्टमिक रेजिस्टेंस. सो दीज आर in nutshell what are the difference between fetal and infant circulation. Okay, ab will like to talk something about fetal hemoglobin. Fetal hemoglobin, kaun sa hemoglobin hai, wo jo fetal blood mein present hai. Okay, now fetal hemoglobin enhances the fetal ability to draw oxygen from the placenta. Theek hai, fetal hemoglobin ke paas wo capacity hai ki wo oxygen placenta se le sakta hai. Okay, and it is able to absorb oxygen at lower concentration than adult hemoglobin. Fetal circulation ka jo fetal hemoglobin hai, kam concentration rahega to bhi usko absorb kar sakta hai. Adult hemoglobin mein wo capacity nahi hai. So fetal hemoglobin is able to absorb oxygen at lower concentration. Okay, and this enables a fetal hemoglobin to absorb oxygen from the adult hemoglobin in the placenta, where the oxygen pressure is lower than the lungs. Okay, placenta mein lungs ki hisab se it is less. Ye here lungs matlab so here as compared to the lungs, the pressure in the placenta is less, but because it is fetal hemoglobin, it is still able to absorb fetal hemoglobin. The core concept behind fetal circulation is that fetal hemoglobin has हायर एफिनिटी. ओके, फीटल हीमोग्लोबिन का दो बेसिक खासियत है, एक है ऑक्सीजन कंसेंट्रेशन कम होगा तो भी वे एब्जॉर्ब कर सकता है, सेकेंड है एडल्ट हीमोग्लोबिन के कंपैरिजन में
फीटल हीमोग्लोबिन हैज हायर एफिनिटी, एफिनिटी मतलब अट्रैक्शन, सो इट एब्जॉर्ब्स मोर ऑक्सीजन एज कम्पेयर टू एडल्ट हीमोग्लोबिन. ओके, सो अभी आपने विच अलाउज डिफ्यूजन ऑफ ऑक्सीजन फ्रॉम द मदर सर्कुलेटरी सिस्टम टू द फीटस. देखो अभी हमने पढ़ा, मैं आपको अभी पिछले स्लाइड्स में मैंने बताया थी कि इट इज मिक्सड ब्लड विच इज कमिंग टू द राइट एट्रियम, क्योंकि इन्फीरियर वेना कावा में दोनों ब्लड है. जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया अम्बिलिकस थ्रू द डक्टस विनोसस या अम्बिलिकल वेन से डक्टस विनोसस से इन्फीरियर वेना कावा, तो इन्फीरियर वेना कावा में तो मिक्स्ड ब्लड है. वाई? बिकॉज इट कंटेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो उसमें ऑलरेडी था और अभी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ओके, तो ये मिक्स्ड ब्लड है तो भी साइनोसिस वगैरह नहीं हो रहा है. वाई? बिकॉज दी फीटल हीमोग्लोबिन के पास क्या कैपेसिटी है? हायर ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी. इट हैज टू फंक्शंस. इट हैज द कैपेसिटी टू एब्जॉर्ब मोर ऑक्सीजन बिकॉज ऑफ इट्स ग्रेटर एफिनिटी, और कम कंसेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन रहेगा तो भी एब्जॉर्ब कर पाता है. सो दीज आर दी टू स्पेशलिटीज अबाउट फीटल हीमोग्लोबिन. अराउंड 6 months, ठीक है, 6 months तक the baby has fetal hemoglobin which gradually converts into adult hemoglobin. Now this fetal hemoglobin has 2 alpha and 2 gamma chains, but adult hemoglobin has 2 alpha and 2 beta chains. So these gamma chains are gradually replaced by beta chains, and hemoglobin F becomes hemoglobin A, that is adult with 2 alpha and 2 beta chains. Okay. And what is the summary? The transition from intrauterine to extrauterine rack requires rapid adaptation of multiple organ system. अभी हमने देखा कितना सारा changes है from intrauterine to extrauterine. Intrauterine मतलब uterus के अंदर से, जब बच्चा बाहर आ रहा है to the extrauterine, there are a number of changes. Okay? So separation from the placental circulation results in increased systemic vascular resistance, where initiation of ventilation lowers the पल्मोनरी वैस्कुलर रेजिस्टेंस. ओके, हाँ, एक चीज़ है, वंस ए बेबी टेक्स बर्थ फिर प्लेसेंटा की जरूरत नहीं है. प्लेसेंटा क्या करता है? इट ग्रेजुअली सेपरेट्स आफ्टर द बर्थ ऑफ द बेबी. विद इन 10 to 15 minutes द प्लेसेंटा सेपरेट्स इट्सेल्फ फ्रॉम द अम्बिलिकल फ्रॉम द यूट्रस और वो बाहर आ रहा है. सो व्हेन दिस देयर इज सेपरेशन द प्लेसेंटा सर्कुलेशन, दिस रिजल्ट्स इन इंक्रीज सिस्टमिक वैस्कुलर रेजिस्टेंस एंड डिक्रीज इन पल्मोनरी वैस्कुलर रेजिस्टेंस. ठीक है, पल्मोनरी वैस्कुलर रेजिस्टेंस मतलब लंग्स का एल्वेलाई के चारों तरफ का ब्लड वेसल्स डायलेट हो रहा है, बट सिस्टम वहाँ का प्रेशर कम हो गया पर सिस्टमिक सर्कुलेशन का प्रेशर बढ़ गया. ओके, सो दीज कंबाइंड फैक्टर्स विद द एसोसिएटेड इंक्रीज्ड ऑक्सीजन रिजल्ट इन क्लोजर्स ऑफ फोरामेन ओवल, डक्टस आर्टेरियोसस एंड डक्टस विनोसस. ठीक है, ये सब चीज़ हो गया, प्लेसेंटा सेपरेट हो गया, हमने अम्बिलिकल कॉर्ड काट दिया, ऑक्सीजन बढ़ गया है बिकॉज द बेबी टेक्स इन ब्रेथ, द बेबी क्राइज फॉर द फर्स्ट टाइम टेक्स इन ब्रेथ, सो दिस देर इज इंक्रीज ऑक्सीजनेशन एंड बिकॉज ऑफ द प्रेशर चेंजेस एंड इंक्रीज ऑक्सीजनेशन देर इज क्लोजर ऑफ फोरामेन ओवल, डक्टस आर्टेरियोसस एंड डक्टस विनोसस. ओके, सो दैट वॉज ऑल अबाउट फीटल सर्कुलेशन फ्रॉम माई साइड. Please listen to this video again if you are not clear with the concept, and if you have any doubts, please feel free to ask. Thank you for a patient listening.